नमस्कार दोस्तों, हमारे ओल्ड टाइप न्यूज चैनल में आपका स्वागत है। तो आइए बात करते हैं आज के मौसम की। दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश कई राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट। वहीं राजस्थान में अगले 48 घंटे तक तेज बारिश व बिजली गिरने की भयंकर चेतावनी जारी की है। बीते 24 घंटों में कई जिलों में 3 इंच तक बरसात हुई है। राजस्थान में बीते 24 घंटों में धौलपुर, कोटा, बीकानेर समेत प्रदेश के 12 जिलों में हुई तेज बारिश ने आम आदमी को गर्मी और उमस से राहत दी है। वहीं अगले 48 घंटे में प्रदेश के 31 जिलों में बादलों की आवाजाही के साथ भारी बारिश की संभावना है। साथ ही बिजली गिरने की भी चेतावनी जारी की गई है। भारतीय मौसम केंद्र के वैज्ञानिक राधेश्याम शर्मा के अनुसार फिलहाल मानसून राजस्थान में एक्टिव हो गई है। ऐसे में अगले 48 घंटे तक प्रदेश के अधिकतर जिलों में भारी बारिश का दौर जारी रहेगा। भारतीय मौसम केंद्र के वैज्ञानिकों के अनुसार आज जयपुर, अजमेर, बांसवाड़ा, भरतपुर, भीलवाड़ा और दौसा, धौलपुर, करौली, प्रतापगढ़, राजसमंद, सिरोही, टोंक, सवाई माधोपुर, उदयपुर जिलों में भारी बारिश के साथ बिजली गिरने की संभावना है। वहीं बूंदी, चित्तौड़गढ़, झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़, बाड़मेर, पाली, जोधपुर, नागौर, सीकर में बिजली गिरने के साथ भारी बारिश की संभावना है। इसी तरह मौसम संबंधी अपडेट पाने के लिए जुड़े रहे हमारे ऑल टाइप न्यूज चैनल के साथ। धन्यवाद।